याद रखिएगा, दूसरों को उजाड़ने वाले ना कभी हरे नहीं रहते। और ये बद्दुआ नहीं है, ये मैं आपको कायनात का एक दस्तूर बता रहा हूँ। ये अल्लाह का कानून है कि इंसान का किया हुआ एक ना एक दिन उसके सामने ज़रूर आ जाता है। लोग करके भूल जाते हैं, अल्लाह नहीं भूलता। दूसरों के रास्ते में कांटे बिछाने वाले खुद कभी भी फूलों के ऊपर वो नहीं चल पाते। ज़िंदगी का जो कानून है ना, अल्लाह का जो कानून है, बहुत सादा है। जो आप करेंगे वो काटेंगे। अगर किसी के दिल को आपने तोड़ा है तो वो वक्त फिर ऐसा आएगा कि आपका दिल भी तोड़ा जाएगा। और आपने अगर दूसरों के सुख छीने हैं, जो दूसरों के सुख छीनता है उसके अपने सुख छिन जाते हैं। ये ज़िंदगी में अटल बात है। Amazing.